काफी लोग घंटों घंटों बच्चों को बर्पिंग करवाते हैं, फिर भी बच्चा बर्प नहीं कर पाता है। तो मैंने इसका एक इजीएस्ट हैक ढूंढा है। ये मैंने भी एक वीडियो देखा था तो सोचा आप सभी के साथ शेयर कर दूं। तो हमें करना ये है कि जेंटली बच्चे को हमारे शोल्डर पर रखना है और बच्चे की पीठ पे हमें 8 बनाना है, और 8 बनाते बनाते हमें नीचे से ऊपर की तरफ रब करना है। तो इससे बच्चा 2 मिनट में बर्प कर लेगा। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगती हो तो कमेंट जरूर करना और फॉलो करना मत भूलना। बाय बाय।